हाय फ्रेंड्स, वेलकम टू ऑल। और आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल पे स्वागत है गाइस। तो आज का जो वीडियो है वो टीएमजे डिजॉर्डर से रिलेटेड है कि टेम्पोरोमैंडिबुलर जॉइंट मीन्स जो यहाँ पे टीएमजे जॉइंट होता है उसमें पेशेंट को पेन क्यों होता है, प्लस जब वो मुंह को चलाते हैं तो यहाँ पे जो एक क्लिकिंग साउंड है ऐसा क्यों होता है। तो ऐसे पेशेंट जो लोग जिनको हैबिट है ब्रक्सिज्म इन द सेंस ऐसे पेशेंट जो रात में अपने दांतों को किटकिटाने की हैबिट रखते हैं, वैसे पेशेंट में टीएमजे डिजॉर्डर होने की संभावनाएं ज़्यादा होती है। और ऐसे पेशेंट का लॉन्ग टर्म में जो जॉइंट का जो रेस्ट पीरियड है वो बहुत कम हो जाता है। मीन्स जब आप दिन में एक्टिव होते हैं तो भी आपके जॉइंट जो है एक्टिवली पार्टिसिपेट करते हैं, और जब आप रात को सो रहे होते हैं तो भी जो है ब्रक्सिज्म मीन्स दांतों का किटकिटाना, तो वो कंटिन्यूड आपका जो है टीएमजे जॉइंट में प्रॉब्लम बना रहता है, क्योंकि टीएमजे जॉइंट में रेस्ट नहीं मिल पाता है। पहला चीज़। फिर दूसरी चीज़ है जैसे माल डिसफंक्शन मीन्स जो माल अलाइनमेंट होता है टीथ का, जिसके कारण आपके ऑक्लूजल गाइडलाइन डिस्टर्ब होते हैं, तो उसके कारण भी टीएमजे प्रॉब्लम हो सकती है। तीसरी वजह हो सकती है कि अगर आप साइकोलॉजिकल स्ट्रेस हो बहुत ज़्यादा और आपको गुस्सा ज़्यादा आता हो, तो भी आपको इस तरह से दांत को पीसने की आदत होती है, उससे भी आपके टीएमजे जॉइंट में प्रॉब्लम हो सकती है। तो इस तरह से जो प्रॉब्लम है वो तो गाइज ये जो प्रॉब्लम है जिसमें कि जो हैबिट से एसोसिएटेड है, जैसे कि ब्रक्सिज्म जो हैबिट से एसोसिएटेड है, जो कि आपको पता नहीं चलता है और आप नींद में अपने दांतों को लगातार कंटिन्यूअस मूवमेंट में रखते हैं, अपने जबड़े की मूवमेंट लगातार होती रहती है। तो इससे क्या होता है, लॉन्ग टर्म में आपकी जो टेम्पोरोमैंडिबुलर जॉइंट है उसमें पेन होता है, और ये पेन मोस्ट ऑफ द टाइम जो होता है फीमेल में ये प्रीडोमिनेंटली पाया जाता है। और जैसा कि मैंने बताया कि इसमें हैबिट से एसोसिएटेड है, तो आपको कहीं ना कहीं अपने हैबिट को जो है क्विट करना होगा। जैसे अगर आप जो है बार बार क्लेंचिंग करते हैं मीन्स दांतों को इस तरह से जब आप बार बार पीसते हैं तो भी आपका जो टीएमजे जॉइंट है वो डिस्टर्ब होता है, तो ऐसे हैबिट को आप छोड़ दें। उसके अलावा जैसा कि जिन लोगों को जैसे रात में अगर किटकिटाने की आदत है, तो वैसे पेशेंट जो है एक अप्लायंस आता है जिसे जो दांतों के ऊपर आप आराम से नाइट गार्ड जिसे हम लोग कहते हैं, वो इनविजिबल होता है। मीन्स वो जो होता है उसका जो मटेरियल होता है वो पारदर्शक होता है और आर पार आप उससे देख सकते हैं, तो वो दांतों पे आप पहन सकते हैं, जिससे कि जो यहाँ पे जो स्ट्रेस है जब आप किटकिटाते हैं दांतों को, तो जो टीएमजे जॉइंट पे जो प्रेशर पड़ रहा है उसमें काफ़ी रिलीफ होता है और पेशेंट का जो कंप्लेन है वो काफ़ी हद तक रिड्यूस हो जाता है। उसके अलावा जो एंटी इन्फ्लामेटरी ड्रग है उसका भी बहुत बड़ा रोल है। अगर कभी भी ये प्रॉब्लम स्टार्ट होता है तो उसे जो है 2-3 तरीक़ों से ठीक किया जाता है, जिसमें कि मेडिसिन का भी बहुत बड़ा रोल है, प्लस जो अप्लायंस मैंने बताया उसका रोल है। उसके अलावा आपको रेगुलर चेकअप में रहना चाहिए, क्योंकि कई बार क्या होता है कि पेशेंट को माउथ ओपनिंग में भी दिक्कत होती है। क्लिकिंग साउंड की बात करें तो क्लिकिंग साउंड ऐसे पेशेंट में जब भी आप अपने जबड़े को खोलते हैं या बंद करते हैं तो यहाँ पे आपको फील होगा कि कट कट की आवाज़ आती है। तो ये जो कट कट की आवाज़ है, तो यहाँ पे जो टीएमजे की प्रॉब्लम हुई है वो मायोफेशियल पेन डिसफंक्शन मीन्स जो फेशियल जो फेस है आपका वहाँ भी ये पेन रेडिएट करके जा सकता है। मीन्स यहाँ पे आपका प्रॉब्लम है, लेकिन जो पेरी ऑडिकुलर एरिया है मीन्स जो कान के चारों तरफ का एरिया है उस एरिया से पेन रेडिएट होके फेशियल मसल तक भी आ सकते हैं। तो ऐसे केसेस में ऐसे पेशेंट्स को जो है काफ़ी ज़्यादा प्रिकॉशन लेने की ज़रूरत है। बहुत लाउडली बात नहीं करना चाहिए ऐसे पेशेंट को, बार बार जबड़े के मूवमेंट पे कंट्रोल करना चाहिए, क्योंकि आप लगातार अपने जबड़े को रेस्ट नहीं दे रहे हैं, लगातार उससे काम ले रहे हैं। तो उसके अलावा जो है आपको डॉक्टरी सलाह की भी ज़रूरत है, प्लस जो आपके जो अप्लायंस है उसको रेगुलर बेसिस पे यूज करने की ज़रूरत है। प्लस अगर आपका माल ऑक्लूजन है मीन्स जो आपके माल अलाइनमेंट अगर टीथ में है प्रेजेंट, तो उसे करेक्ट करवाना भी बहुत ही वाइटल रोल प्ले करता है।
तो इतने सारे जो फैक्टर है जो मैंने अभी आपको बताया उसे कंसीडर करते हुए आपको ट्रीटमेंट लेना चाहिए। और इस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट करने के लिए एक और चीज़ है जो आपको नहीं करना चाहिए, जैसे कि हार्ड फूड। बहुत ज़्यादा हार्ड फूड आपको नहीं लेना चाहिए, उससे भी आपके TMJ अफेक्ट होते हैं और उससे प्रॉब्लम बढ़ सकती है। थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग, एंड इफ़ यू लाइक प्लीज़ शेयर एंड सब्सक्राइब माई चैनल।